हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल भूमि लव्स किचन में। आज हम लेकर आए हैं सर्दी खांसी के लिए 100% अचूक दवा। ये फ्रेंड्स सर्दी खांसी के लिए इतनी अचूक दवा है कि आपकी जो सर्दी है, खांसी है, गले में जो हमें खराश हो जाती है, उसके लिए एकदम 100% अचूक दवा है। फ्रेंड्स, अभी तक आप मेरे चैनल को आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, और अभी तक मेरे चैनल को आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आज हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने लिया है लौंग आधी कटोरी थोड़ी ज़्यादा काली मिर्च, शुद्ध घी, शक्कर का बूरा, और बनाने के लिए बनाना स्टार्ट करते फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये मैंने मिक्सी का जार लिया है। इसमें हम लौंग, काली मिर्च डालकर इसको अच्छी तरीके से मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। एकदम बारीक महीन पीसकर इसको हम तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इसको हम मिक्सी में पीसकर मैंने इसको महीन पीस लिया है। देखिए फ्रेंड्स, ये एकदम बिल्कुल बारीक पीस कर मैंने इसको महीन कर लिया है। मैं इसको बताती हूँ कि ये कितना बारीक हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, एकदम इतना बारीक इसको महीन पीस लेना है। फ्रेंड्स, अब इसको क्या करना है ये मैं आपको बताती हूँ, इसको किस तरीके से इसकी रेमेडी बनाना है। फ्रेंड्स, मेरी बेल आइकन की बटन आपको दिख रही है, इसको आप दबाना ना भूलिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो 1 चम्मच जो हमने काली मिर्च और लौंग का मैंने इसका बारीक पीस का जो महीन पीस का इसका पेस्ट बनाया, इसको हम 1 चम्मच लेंगे। फिर 1 चम्मच इसमें हम शक्कर का बूरा लेंगे। फिर इन दोनों को अच्छी तरीके से हम मिला देंगे। ठीक फ्रेंड्स, अब इसमें जो हमारा ये शुद्ध घी है, इसको हम इसमें मिलाकर तीनों का अच्छी तरीके से मैश करके अच्छा एक पेस्ट बना लेंगे फ्रेंड्स। शुद्ध घी इसमें आप जितना ज़्यादा लेंगे फ्रेंड्स, तो ये बहुत अच्छा रहता है फ्रेंड्स। आप इसमें शुद्ध घी और ये तीनों रेमेडी को हम अच्छी तरीके से इस तरीके से मैश करके इसको हम मिला लेंगे फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से पूरे इसको हम अच्छी तरीके से इसको मिला लेंगे। शुद्ध घी आप इसमें थोड़ा ज़्यादा डालेंगे ना फ्रेंड्स, तो ये गले के लिए काफ़ी अच्छा रहता है, और जो हमारी जो खराश है वो एकदम ठीक हो जाती है। ये सर्दी खांसी के लिए एकदम अचूक दवा है। इससे गले की खराश, कितनी भी पुरानी सर्दी खांसी हो, ये पूरे अपने जो हमारा कफ जमा रहता है पूरा पिघलाकर एकदम निकाल देता है। तो इस तरीके से हम इसको तैयार कर लेंगे। और इसको लेना कैसे है फ्रेंड्स, देखिए देखिए फ्रेंड्स, ये बन के एकदम तैयार हो चुका है। अब इसको लेना कैसा है, बस बच्चों के लिए आधी चम्मच और बड़ों के लिए 1 चम्मच इसको सुबह शाम लीजिए। और अगर इसको आप रात में लेंगे गर्म पानी के साथ, तो ये बहुत ही ज़्यादा असरकारक है। आप इसको गर्म पानी के साथ लीजिए और बताइएगा फ्रेंड्स कि आपको ये कैसी लगी। कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए फ्रेंड्स। ये मेरी माँ ने मुझे ये बताया था, तो एकदम ये 100% कारगर है। अगर बहुत ज़्यादा हो फ्रेंड्स, तो डॉक्टर की सलाह लेकर ही आप कीजिए फ्रेंड्स। लेकिन ये पुरानी सर्दी खांसी को जड़ से ख़त्म कर देती है। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को शेयर करना ना भूलिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।